no, no, no. हैं? ये क्या हो गया? पीछे देखो पीछे। ओ मैडम, ओए मोटी, क्या है ये? ए, मुझे मोटी क्यों बोल रहे हो? फिर क्या बोलूं तुम्हें? क्यों? मैडम यार खाते पीते घर की लग रही हो, पर ये चीज गलत है यार। क्या गलत किया मैंने? मतलब खाते पीते घर की होने के बाद भी चोरी कर रही हो यार। किस इतनी चीज बड़ी की चोरी की मैंने? लेबर वेबर का काम करती हो क्या? लेबर लगती हूँ मैं शक्ल? और क्या हो आप मैडम, ये बताओ। कैसे? यार बड़ी बदतमीज किस्म की हो यार, वहाँ पे काम चल रहा है, तुम यार चोरी कर ली यार। मैंने चोरी करी है? फिर किसने करी है? किस चीज की वहाँ चोरी बेचारे करी मजदूर भाई? सारे, वो सारे मजदूर बेचारे मुंह देख रहे हैं तुम्हारा, कह रहे इतने अच्छी खासी लड़की है, किससे क्या जाके बहस करे। ये तो बताओ मैंने तुम्हारा क्या चुराया है? तुमने मेरा सामान चुराया है, मेरा हथियार चुराया है। कौन सा सामान चुरा लिया? तुमने मेरा हथियार नहीं चुराया, अरे ये लंबा वाला हथियार चुरा लिया तुमने। मेरा पागल वाली बातें कर रही हो, फिर कह रही हो लंबा वाला हथियार? कौन सा लंबा वाला हथियार? मैडम ये वाला लंबा हथियार देख रहे हो, चोरनी कहीं की। मेरे पास मुझे नहीं पता अच्छा कहाँ से आया ये। देखना देखना देखना, शकल से तो बोली है पर अंदर से लोमड़ी है। मेरी बात समझो, मुझे नहीं पता कहाँ से तुम्हें आया हाँ, ये। तुम्हें कहाँ से पता चलेगा, तुम्हारे हाथ में कहाँ से आ गया ये? खुद ही देखिए। वहां पे लोग क्या कहते हैं बेचारे बैठे हुए, देखो तुम अपनी आंखों से, सारे बैठे हुए हैं तुम्हारे चक्कर में कि तुमसे कौन आके बहस करे। पता चले कहीं आके बैठ गई मुंह पे तो बेचारे को सांस बंद हो जाएगी, इतनी हट्टी कट्टी भारी हो। मेरी बात सुनिए, ये मैं आपको लगती हूँ कहीं से देखिए। चल बहस नहीं चाहिए मेरे को, छोड़, मेरे को जाने दे। छोड़। नहीं रहा है ये, अरे यार मजाक मत करो यार, छूट नहीं रहा है मेरे हाथ से। गरीब गरीब लोगों की बद्दुआ पड़ेगी ना, पतली होकर सूख के कांटा हो जाओगी। छूट नहीं रहा है ये मेरे हाथ से। क्या बात कर रहे हो? देख तुम ड्रामा, इसको देख देख हटाओ। देख देख कितना ड्रामेबाज लड़की है। मैं क्या करूंगी इसको चुरा के यार? जाके अपने घर की लैट्रिन साफ करोगी? लैट्रिन साफ करूंगी? कुत्ते। मैं अपने घर की लैट्रिन साफ नहीं करती हूँ। फिर कौन करता है? सर्वेंट रखे अलग से। अच्छा तो इसको छोड़ो ना फिर। छूट नहीं रहा है ये, हटाओ इसको, तुम हटाओ। अरे ड्रामा मत कर यार, देख जाने दे, मेरे हाथ पीछे ही में- पड़ी हुई है, ये देखियो। मेरे हाथ में दर्द हो रहा है। बड़ी कलाकार इंसान हो यार। मम्मी अबे भाई यार, किसी को बुलाऊं फिर पुलिस? हटाओ इसको, हटाओ। अबे भाई, आह! अबे भाई गजब इंसान हो। एक काम करो, नहीं छूट रहा ना, भाग कर रही हो, दिमाग खराब, इधर खड़ी हो। नहीं, मैं खुद परेशान हूँ। ये तो चोरी कर लिया, ऊपर से कहते हैं भाग रही है इधर उधर। सुनो एक काम करो, देखो मेरे को ना 300 रुपए मिलते हैं एक दिन का लेबर का काम करने पे, ठीक है? समझ गई? तो अब 150 मैं तुम्हारे, क्या 150 रुपए मेरे। चलो चल मेरे साथ। नहीं, क्या? 300 रुपए? 300? 300 नहीं, 150 तेरे, 150 मेरे, समझी? छी, 300 टोटल मेरे देगा मालिक, अब मैं 150 लूंगा, 150 तेरे को दूंगा। चल 300 रुपए मैं काम करूंगी? 300? 150 के लिए, 150 150 की तो ना मैं चाय भी नहीं पीती, मैं 150 रुपए में काम करूंगी। इसको हटाओ, मुझे नहीं पता है। तो तुम हटा दो। मैं नहीं हटाऊंगी, हटाओ इसको। ये देखो 150 रुपए मिलेंगे, काम करने चलो मेरे साथ, चलो। नहीं, मुझे नहीं जाना। अबे देख इसको कितनी हटाओ। नौटंकी है यार, छोड़ इसको फिर, जल्दी छोड़। छूट नहीं रहा है मेरे हाथ। कैसे नहीं छूट रहा है यार? मैं भी तो परेशान हूँ। बड़े पक्का ड्रामा ये में। किसी ने किया है ये। मैडम 150 रुपए मिलेंगे, चलो अब जल्दी मेरे साथ। नहीं नहीं, मुझे नहीं जाना, छोड़ो। अबे ड्रामेबाज हो यार, एकदम कलाकार वाली बातें कर रही हो। हटाओ। मैं 150 रुपए, मेरे स्टैंडर्ड देखो आप, मैं 150 रुपए में काम करने वाली लगती हूँ आपको? नहीं छोड़ोगी? नहीं छोड़ूंगी मैं। अरे इसको तो छोड़ दो फिर, इसकी छूट ही नहीं रहा है। किसी को बुलाना पड़ेगा यार, छुड़वाना पड़ेगा। एक मिनट इसको नीचे रखो, इधर आओ, इधर आगे आओ ना, ढंग से इसको क्या कहते हैं छोड़ने की कोशिश करो, ठीक है? हाँ चलो मैडम, इस पे हाथ पैर रख रहा हूँ, ठीक है? चलो। अरे गिर जाएंगे भाई, ड्रामेबाज है भाई। अगर तू मेरे पे गिर गई ना, मेरा मैं बाज नहीं हूँ। अगर तुम मेरे पे गिर गई ना, मैं तो परलोक सिधार जाऊंगा। मेरे पे मत गिर जाना गलती से भी। भैया, मेरे पे मत गिरना। ओ भैया इधर आना। मैडम किसी को बुलाना पड़ेगा यार इसको छुड़वाने के लिए। प्लीज भाई बताओ। भैया यार 2 मिनट इधर आ जाना यार। 150 रुपए, 300 रुपए नुकसान हुआ ना मोटी तेरे चक्कर में। 150 रुपए की मैं कॉफी भी नहीं पीती हूँ। मेरे को 300 रुपए चाहिए फिर तेरे से। भैया यार ये बताओ यार, चोर लड़की यार, इसकी शक्ल देख के लगता है चोर है।
शकल से तो कितनी यार मासूम भाई अब लग तुम इसको पकड़ना जरा, ये हाथ से इसके छूट नहीं रहा है यार। रही है। मैडम क्या कर दिया आपने? मैंने नहीं किया, पत्नी कैसे चोर नहीं है यार, एक काम करो किया आपने? भाई, आप ना इसको उधर खींचो, मैं इसको इधर, लड़की को इधर खींचता हूँ, ठीक है? ला, पैसे कर, जाएगी। इसके 1000 रुपए, मेरे 300 रुपए बर्बाद किए, वो कर इस पे कर। मैडम जल्दी से करो, मुझे काम भी करना है मैं यार। क्यों करूं? भाई क्यों? अच्छा, मुझे पता चल गया तुम लोग फ्रॉड हो, मेरे अरे, से पैसे निकलवाने अरे के। फ्रॉड की अम्मा, इसको छोड़ फिर, चल भाई छोड़ दो, नहीं। एक मिनट तुम भी छोड़ दो, इसको छोड़ के दे वरना पुलिस को बुलाता हूँ, चल। पुलिस? हाँ पुलिस को क्यों बुलाता हूँ, बुलाओगे? रुक जा भाई, रुको ना एक मिनट पुलिस क्या को करना भाई? भाई, इसको छोड़ेगी नहीं तो पुलिस को बुलाना पड़ेगा, छोड़ इसको। छोड़ दो ना, क्या दिक्कत हो रहा है? तुम्हें काम छूट वाम रहा करना है है। तो मेरे घर चल लो। अरे मैं काम करने वाली हूँ, आज फिर काम तुमको वाली भाई यार। लग रही है, सच बता रहा हूँ। मेरे यहाँ पे काम वाली भाई ऐसी सुनो, आती है। इसको छोड़ पुलिस वाले को बुलाऊं? अरे मैडम जल्दी बोलो, टाइम नहीं, बुलाता हूँ, रुक, नहीं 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 नहीं, जल्दी बोल। आप लोग हेल्प करके देखो ना, हो जाए कुछ तो प्लीज। वही तो कर रहा था, कह रही थी कि नहीं पुलिस वाले को बुला लो, चलो भाई तुम उस तरफ खींचो, मैं इसको मोटी को इस तरफ खींचता हूँ, ठीक है? 3, 2, 1, छूट गया भाई, छूट गया भाई, भैया छूट गया, छूट गया यार, वाओ। हाँ भाई वो लेबर को दे दो ना भाई, थैंक यू भाई, भाई छूट गया ना, मजा आ गया। अरे सॉरी सॉरी सॉरी? सॉरी सॉरी, क्या सॉरी? वो मैं छूट गया था, इस खुशी में पागल ही हो गया था। हाँ तुम पागल नहीं, तुमने मेरा पागल बनाया है। तुम आपको कोई क्या लगता है पागल मैं नहीं आपकी हुए कमर थे। पकड़ के मजे ले रहा था? हाँ नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो ऐसा सामने हुआ कैमरा है। लगा है, प्रैंक कर रहे थे आपके साथ। दिखा कैमरा? कैमरा दिखा आपको? एक बार हाई कर दो, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, कहाँ जा रही हो फ्रेम से बाहर, एक बार हाई कर दो। हेलो। वीडियो डाल सकता हूँ क्या मैं? एक्चुअली हम अपने सोशल मीडिया के लिए ना इस टाइप की फनी वीडियोस बनाते हैं, ओके। तो ना आप जैसी क्यूट सी लड़की परेशान होती है और वो लोग खुश होते हैं जो कैमरे में वीडियो देख रहे हैं, तो वीडियो वायरल हो तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, डाल दूं? नहीं नहीं बिल्कुल डालो। हेलो दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, पेज को फॉलो करो, तो जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो जय श्री राम बाय।